कोरोना संकटाचा सामना करण्यासाठी देशाने अल्पावधीत आरोग्य सुविधांचा मोठा विस्तार केला हे कार्य देशाची क्षमता व समस्त भारतीयांच्या बंधुभाव आणि एकतेचे प्रतीक आहे पीएम केअर फंडांच्या मदतीने देशात एक हजार एकशे पन्नास ऑक्सिजन प्रकल्प उभारण्यात आले असून प्रत्येक जिल्हा ऑक्सिजन दृष्ट्या स्वयंपूर्ण करण्यावर भर देण्यात आला आहे असे प्रतिपादन देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी केले पीएम केअर फंडातर्फे उभारण्यात आलेल्या देशभरातील पस्तीस ऑक्सिजन प्लांट चे ऑनलाईन लोकार्पण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांच्या हस्ते करण्यात आले त्याचा मुख्य सोहळा प्रधानमंत्री यांच्या उपस्थितीत उत्तराखंड मधील ऋषिकेश येथे झाला अमरावती येथील सुपर स्पेशालिटी रुग्णालयातील प्रकल्पाचाही त्यात समावेश असून या निमित्ताने स्थानिक स्तरावर आयोजित कार्यक्रमाला खासदार खासदार रामदास नवनीत राणा महापौर चेतन गावंडे जिल्हाधिकारी पवनीत कौर जिल्हा शल्य चिकित्सक डॉक्टर श्यामसुंदर निकम आदी यावेळी उपस्थित होते कोरोना संकट काळातील अडी अडचणींवर अथक प्रयत्नातून केलेली मात विविध सुविधांची वेगाने निर्मिती आदी बाबींवर प्रधानमंत्री यांनी आपल्या भाषण प्रकाश टाकला वो हमारे देश के सामर्थ्य को दिखाता है सिर्फ एक टेस्टिंग लैब सिर्फ एक टेस्टिंग लैब से करीब तीन हजार टेस्टिंग लैब का नेटवर्क बनना मास्क और किच्स के आया आयात के प्रारंभ हमारी जिंदगी आज निर्यातक बनने का सफर तेजी से पार कर रही है देश के दूर दराज वाले इलाकों में भी नए वेंटिलेटर की सुविधाएं मेड इन इंडिया कोरोना वैक्सीन का तेजी से और बड़ी मात्रा में निर्माण दुनिया के का सबसे बड़ा और सबसे तेज टीकाकरण अभियान भारत ने जो कर दिखाया वो हमारी संकल्प शक्ति ते म्हणाले की कोरोना संकट काळात देशाने अत्यंत थोड्या काळात गतीने मोठ्या प्रमाणावर आरोग्य सुविधा उभारल्या रुग्णालये प्रयोगशाळा ऑक्सिजन निर्मिती लसीकरण मोहीम अशा कितीतरी गोष्टींना चालना देण्यात आली अत्यंत थोड्या काळात देशाने उभारलेले हे कार्य समस्त भारतीयांच्या बंधुभाव व एकतेचे प्रतीक आहे वैद्यकीय प्राणवायूची गरज लक्षात घेऊन उत्पादनात दहा पट वाढ करण्यात आली सामूहिक प्रयासो हासिल किया गया संकल्प से हो रही है सिद्धि रहेगा भारत स्वस्थ तो आएगी समृद्धि आत्मनिर्भर भारत के लिए हो रहे हैं अनगिनत प्रयास तो स्थल भी शामिल इसी के साथ बिहार और अन्य राज्यों में लेह की बर्फ बर्फीली चोटियों से लेकर तटीय लक्षद्वीप तक, लक्ष तक गुजरात के कच्छ से आसाम के कार्बी ऑंगलोंग तक देश के चारों कोनों में स्थित सात जिलों में से अधिक ऑक्सीजन प्लांट्स की स्थापना एक अभूतपूर्व बयान जो संपूर्ण भारत के बारह सौ से अधिक अस्पतालों को मुस्तैदी से ऑक्सीजन मुहैया करवा रहा है। कोविड-19 महामारी का एक ऐसा जिससे पूरी दुनिया प्रभावित हुई फेफड़े के संक्रमण से बड़े पैमाने पर कोविड मरीज सांसों के लिए जूझे भारत भी से जूता नहीं रहा भारत सरकार ने कोविड महामारी की कई लहर का कर कर टना किया जिसने अस्पतालों में बड़ी पैमाने पर ऑक्सीजन बेड की संख्या मास्क, सैनिटाइजर बढ़ती है राज्यों ने बड़ी संख्या में वेंटिलेटर्स और ऑक्सीजन सिलेंडर्स की मदद दी है कोरोना की दूसरी लहर में डेल्टा वेरियंट होने से विकसित देशों में यह बीमारी कहीं ज्यादा चुनौतीत हो गई भारत में भी मेडिकल ऑक्सीजन की मांग अप्रत्याशित रूप से बढ़ गई है इस स्थिति को भागते हुए माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व तो में ने। भारत सरकार ने प्रोएक्टिव होकर कई कदम उठाए इसमें देशवासियों को पहली लहर की तरह ही क्यों ऐसी मसूल किया है आज देश के दूर सुंदूर में अस्पतालों तक वेंटिलेटर ऑक्सीजन कंसंट्रेटर पहुंचाने का भी तेज गति से प्रयास किया जा रहा है डेढ़ हजार से ज्यादा ऑक्सीजन भारत सरकार ने जल थल रंग हर संभव रास्ते से देश के कोने कोने में ऑक्सीजन पहुँचा है देश के सभी 736 जिलों के 1224 अस्पतालों में ऑक्सीजन प्लांट्स इंस्टॉल करने का फैसला दिया गया। नदी, पहाड़, समंदर इन प्लांट्स को देश के दूर दराज और दुर्गम इलाकों तक पहुंचाना अपने बड़ी चुनौती है इसे कम से कम समय में वहां न केवल पहुंचाया गया बल्कि रिकॉर्ड समय सीमा में सफलता पूर्वक स्थापित करके चालू भी किया गया इस प्रणाली को सुचारू रूप से चलाने के लिए कैपेसिटी बिल्डिंग और ट्रेनिंग भी करवाई जा रही है अब तक कुल सात हजार से भी ज्यादा लोगों को प्रशिक्षित किया जा चुका है पीएसए ऑक्सीजन प्लांट से निकले फिल्टर्ड ऑक्सीजन की मात्रा शुद्धता और गुणवत्ता की रियल टाइम ऑनलाइन मॉनिटरिंग आईओटी के माध्यम से की जाती है इस तरह अब तक तर एक लाख ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर एक ऑक्सीजन सिलेंडर एक हजार ऑक्सीजन प्लांट्स चार लाख से अधिक बेड्स को ऑक्सीजन की निर्बाध सप्लाई से जोड़ा गया है साल दो में जहाँ एल का रोजाना उत्पादन औसजन नौ मैट्रिक टन था वही साल दो में यह बढ़कर नौ हजार तीन सौ मैट्रिक टन हो गया है इस तरह प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में देश ने न केवल इस अभूतपूर्व आपदा का सामना किया बल्कि उनके आह्वान पर मेडिकल ऑक्सीजन के उत्पादन के मामले में भी आत्मनिर्भर हुआ भौगोलिक वैविध्य पाहता देशाच्या ऑक्सिजन ची वेगवान वाहतूक हे आव्हान होते मात्र भारताने ते यशस्वीरित्या करून दाखविले वायुसेना व वा डीआरडीओ ने त्यासाठी योगदान दिले ऑक्सिजन निर्मिती प्रकल्पाचे मोठे नेटवर्क देशभर उभे राहिले असून प्रत्येक जिल्हा ऑक्सिजन दृष्ट्या स्वयंपूर्ण होण्यास मदत झाली आहे अमरावती जिल्ह्यात आज मितीला प्रतिदिन सत्तर मॅट्रिक टन ऑक्सिजन उपलब्ध होत असल्याचे यावेळी सांगण्यात आले प्रदीप इंगोले विदर्भ न्यूज अमरावती